हेलो गाइस, आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज मैंने क्लास 6 की सप्लीमेंट्री की बुक लिया है और वो भी फर्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है अ टेल ऑफ ए टू बर्ड्स। यहाँ पे टू बर्ड्स की कहानी है जिसको हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे। अ मदर बर्ड एंड हर टू यंग वंस लिव्ड इन अ फॉरेस्ट। ये जो कहानी है, एक मदर बर्ड है जिसके 2 बच्चे होते हैं और वो फॉरेस्ट में रहते हैं। द मदर वॉज अ किल्ड इन अ स्टॉर्म। जो मदर होती है, मदर बर्ड होती है, वो एक तूफान में मर जाती है। एक तूफान में, मतलब किल्ड का मतलब होता है वैसे तो मारना, बट वो तूफान में डाई कर जाती है। और द यंग बर्ड्स वर सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर। और जो दोनों यंग बर्ड्स होते हैं वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। ईच फाउंड अ डिफरेंट होम। दोनों बर्ड्स को अलग अलग घर मिलता है, ये नहीं कि एक घर में रहते हैं। दोनों बर्ड्स जो होते हैं वो दोनों लोग अलग घर मिलता है उनको। अब ये कैसे मिलता है, चलिए हम लोग देखते हैं। देयर वंस लिव्ड अ बर्ड। एक बार की बात है, एक बर्ड रहती थी या रहता था। एंड हर 2 न्यू बॉर्न बेबीज इन अ फॉरेस्ट। उनके 2 जो मदर बर्ड थी, उनके 2 बेबीज़ थे जो कि फॉरेस्ट में रहते थे। दे हैड अ नेक्स्ट इन अ टॉल एंड सैडी ट्री। उनका जो नेक्स्ट था वो बहुत ही एक लंबा और छायादार ट्री था जो उस पे था। एंड देयर द मदर बर्ड टुक केयर ऑफ हर लिटिल वन वंस डे एंड नाइट। और जो मदर बर्ड थी वो टुक केयर करती थी, मतलब देखभाल करती थी, डे एंड नाइट, मतलब रात दिन करके अपने बच्चे का ख्याल रखती थी। वन डे, एक बार, देयर वॉज अ बिग स्टॉर्म। एक बार बहुत बड़ा तूफान आया। देयर वॉज अ थंडर। थंडर मतलब बिजली होता है। लाइटनिंग, बिजली चमकने लगी। एंड रैन, बारिश होने लगा। द विंड ब्लो डाउन मैनी ट्रीज। और इतनी तेज़ तूफान थी कि बहुत सारे ट्रीज़ जो है ब्लो डाउन हो गए, मतलब एकदम से जड़ से उखड़कर गिर गए। द टॉल ट्री इन विच द बर्ड्स लिव्ड आल्सो केम डाउन। और जिस लंबे ट्री पर वो मदर बर्ड अपने बच्चों के साथ रहती थी वो भी गिर गया। अ बिग अ हैवी ब्रांच हिट द नेक्स्ट। और वो बड़ा सा और वो विशाल और वो ब्रांचेस उस नेक्स्ट जिस पर कि मदर बर्ड ने अपना नेस्ट बनाया था उसको उसने हिट कर दिया। एंड किल्ड द बर्ड। और उस बिग एंड हैवी ब्रांचेस ने एक मदर बर्ड को मार दिया। फॉर्चुनेटली, लेकिन फॉर द बेबी बर्ड्स, जो बेबी बर्ड्स थे 2, द स्ट्रॉन्ग विंड ब्लो देम अवे टू द अदर साइड ऑफ द फॉरेस्ट। लेकिन उस स्ट्रॉन्ग विंड ने उन दोनों लोग को फॉरेस्ट के दूसरे साइड ले जाकर गिरा दिया। वन ऑफ देम केम डाउन नियर अ केव। एक जो गिरा वो तो गिरा केव के बगल में, केव के सामने। एंड वेयर ए गैंग ऑफ ए रॉबर्स लिव्ड। और वो जहाँ पे वो गिरा वो एक केव था, गुफा था, जहाँ पे कि गैंग रहता था। वो किसका गैंग था? रॉबर्स का गैंग था। द अदर लैंडेड आउटसाइड ऋषिज आश्रम अ लिटिल डिस्टेंस अवे। और उसी से थोड़े से दूर पे एक ऋषि का आश्रम था जो कि एकदम केव के थोड़े से दूर पर ही था वो भी। और वहाँ पे जो दूसरा यंग बेबीज था वो जाकर गिरा। तो 2 जगह पे, 2 प्लेस पे 2 बेबीज चले गए। डेज पास्ट, दिन बीतता गया। द बेबी बर्ड्स बिकम ए बिग बर्ड्स। जो बेबी बर्ड्स थे वो बड़े होते गए। वन डे, एक बार, द किंग ऑफ द कंट्री केम टू द फॉरेस्ट टू हंट। एक देश के राजा आए जो कि उस फॉरेस्ट में आए और हंट करने के लिए। ही सॉ अ डियर। उन्होंने एक हिरण को देखा। एंड रॉड आफ्टर इट। उन्होंने उसको फॉलो करने लगे। एंड इट रेन डीप इनटू द फॉरेस्ट फॉलोड बाय द किंग।
लेकिन राजा के फॉलो करने की वजह से वो जो डियर थी वो बहुत ही घने डीप इनटू द फॉरेस्ट, घने जंगल में चली जाती है। एंड सून द किंग लॉस्ट हिज अ वे, लेकिन जल्दी ही जो राजा थे वो अपनी रास्ता जो है भूल जाते हैं। एंड डिड नॉट नो, वह नहीं जानते, वेयर ही वॉज, वो कहाँ है। ही rode on for a long time till he came to the other side of the forest. बहुत ही लंबे समय तक चलते चलते आखिरी में वो फॉरेस्ट के अदर साइड में पहुंच गए। वेरी टायर्ड बाय नाउ, अब वो बहुत ही ज़्यादा थक गए थे। ही गॉट ऑफ हिज हॉर्स, उन्होंने हॉर्स को वहीं पे रोक दिया। एंड सिट डाउन अंडर ए ट्री, और वो बैठ गए, ट्री के नीचे बैठ गए। एंड दैट स्टूड नियर अ केव, जो कि एकदम केव के पास था। सडनली, अचानक, ही हियर्ड अ वॉइस क्राई आउट, एक आवाज़ आई, वो आवाज़ आई चिल्लाने की। क्विक, हरी अप, क्विक, जल्दी करो, देयर समवन अंडर द ट्री, कोई है अंडर द ट्री, मतलब पेड़ के नीचे। कम, आओ, एंड टेक हिज ज्वेल्स एंड हिज हॉर्स, आओ उसके ज्वेलरी को ले लो, उसके हॉर्स को ले लो। हरी, जल्दी करो, और इल्स ही विल स्लीप अवे, अदरवाइज वो यहाँ से भाग जाएगा। द किंग वॉज अमेज्ड, जो राजा था वो बहुत ही सरप्राइज्ड हो गया। ही लुक्ड अप, उसने देखा। एंड सा, उसने क्या देखा, एक बिग, बड़ा सा ब्राउन बर्ड ऑन द ट्री, जो कि एक बड़ा सा ब्राउन कलर का ट्री पर एक बर्ड बैठा है। अंडर विच ही वॉज सिटिंग, जिसके नीचे राजा था। ही वॉज हियर्ड अ फैंट नॉइजेस इशूइंग फ्रॉम द केव, उसको अजीब टाइप की आवाज़ें उस केव से आना स्टार्ट हो गया। ही क्विकली, वो जल्दी से उठा, गॉट ऑन टू हिज हॉर्स, अपने हॉर्स को लिया। एंड रोड अवे एज फास्ट एज ही कुड, rode away as fast as he could, वो इतना तेज़ वहाँ से चला गया, इतना तेज़ वहाँ से राजा उस प्लेस को छोड़ दिया जितना उससे हो सका। मतलब वो बहुत ही जल्दी वहाँ से राजा उस प्लेस को छोड़ दिया, क्योंकि वो पूरी तरीके से डर गया। द किंग वॉज अमेज्ड टू हियर अ सिमिलर वॉइस अगेन, लेकिन अब यहाँ पे पॉइंट दिया हुआ है कि जो राजा थे वो आगे की जो स्टोरी होगी हम उसमें ये जानेंगे कि उसी सिमिलर आवाज़, मतलब कि एक ही तरीके का आवाज़ फिर से उसको सुनाई देगा। एंड ही केम टू नो, वो उसको तब एक्साइटेड होगा उस जानने के लिए उस बर्ड्स के स्टोरीज़ को, उनके जो बर्ड्स थे दोनों, उन दोनों बर्ड्स के ट्रू स्टोरी को जानने के लिए वो पता लगाने की कोशिश करेंगे। ही मेट द ऋषि एंड हु एक्सप्लेन द बिहेवियर ऑफ द ईच बर्ड, और वो एक ऋषि से मिलेंगे जो कि उन दोनों बर्ड्स के बिहेवियर को एक्सप्लेन करेंगे। सून, जल्दी, ही केम टू क्लियरिंग, वो बहुत ही जल्दी चाहते थे कि ये बात क्लियर हो जाए कि आखिर ये बर्ड्स जो हैं ऐसा क्यों बोल रहे हैं। विच लुक्ड लाइक आश्रम, तभी उनको एक आश्रम दिखा। इट वॉज द ऋषि आश्रम, जो कि किसका आश्रम था, ऋषि का आश्रम था। द किंग टाइड हिज हॉर्स टू अ ट्री, उन्होंने, राजा ने क्या किया कि उस अपने हॉर्स को उस एक पेड़ से बांध दिया, टाइट कर दिया। एंड सिट डाउन, इट्स अ सेट, और वो एक छायादार पेड़ के नीचे सिट डाउन कर हो गए। सडनली, अचानक से, ही हियर्ड अ जेंटल वॉइस अनाउंस, उनको बहुत ही जेंटल वॉइस सुनाई दिया। वेलकम टू द आश्रम सर, मेरे आश्रम में आपका स्वागत है। प्लीज़ गो इनसाइड एंड रेस्ट, चलिए अंदर चलिए और रेस्ट कीजिए। द ऋषि विल बी बैक सून, ऋषि बहुत ही जल्दी आ जाएंगे। देयर्स सम कोल्ड वाटर इन द पॉट, और वहाँ पे कोल्ड वाटर पॉट में रखा हुआ है। प्लीज़ मेक योर सेल्फ कम्फर्टेबल, आपको अगर मन होगा तो आप उसको पी सकते हैं। द किंग लुक्ड अप, राजा चारों तरफ देखने लगे। एंड सा अ बिग ब्राउन बर्ड इन द ट्री, उन्होंने फिर से वही बड़ा सा ब्राउन बर्ड देखा उस जिस ट्री के नीचे वो रेस्ट कर रहे थे। ही वॉज अमेज्ड, फिर से वो सरप्राइज हो गए। दिस
वन लुक्स लाइक द अदर बर्ड आउटसाइड द केव। उन्होंने सोचा कि ये तो बिल्कुल वैसे ही बर्ड्स है जिसको मैंने अभी जस्ट मैंने केव की तरफ देखा था, केव में देखा था। ही सेड टू हिमसेल्फ लाउडली। उन्होंने खुद से ये बात बोला। यू आर राइट सर। बर्ड्स ने रिप्लाई दिया। यू आर राइट सर आंसर्ड द बर्ड। बर्ड ने कहा आप सही बोल रहे हो। ही इज़ माई ब्रदर। वो मेरा भाई है। बट ही हैज़ मेड अ फ्रेंड्स विद द रॉबर्स। लेकिन उसने जो फ्रेंडशिप कर लिया है वो रॉबर्स के साथ कर लिया है। ही नाउ टॉक्स एज दे डू। वो उन्हीं लोगों से बात करता है और वो वही बात करता है जो वो लोग करते हैं। ही डजंट टॉक टू मी एनी मोर। वो बिल्कुल भी हमसे बात नहीं करता है। जस्ट देन द ऋषि एंटर द आश्रम। और तभी ऋषि आश्रम में एंटर करते हैं। वेलकम सर ही सेड टू द किंग। ऋषि ने कहा आपका स्वागत है। प्लीज़ कम इनसाइड। आप यहाँ आइए एंड मेक योर सेल्फ एट होम। इसको अपना ही घर समझिएगा। यू लुक टायर्ड। आप बहुत ही थके हुए हो। रेस्ट फॉर ए वाइल। थोड़े से समय के लिए आप रेस्ट कर लो। एंड देन यू कैन शेयर माई फूड। उसके बाद हम लोग खाना खाएंगे। एंड द किंग टोल्ड द ऋषि द स्टोरी ऑफ ए टू बर्ड्स। और राजा ने उनको बताया ऋषि को दो बर्ड्स की कहानी को। एंड हाउ ईच हैड अ बिहेव्ड सो डिफरेंटली दो दे लुक्ड सो लाइक। उन्होंने कहा राजा ने द किंग टोल्ड द ऋषि द स्टोरी ऑफ ए टू बर्ड्स। मतलब जो भी हुआ था राजा के साथ उन्होंने ऋषि को बताया और कहा कि हाउ ईच कैसे हैड बिहेव्ड सो डिफरेंटली। राजा को सरप्राइज़ हुआ कि आखिर दोनों बर्ड्स तो देखने में सेम दिखते हैं बट उनके बिहेवियर को चेंज है। एक बोलता है कि चलो आओ लूट लो और दूसरा बोलता है कि वेलकम है सर। बहुत ही पोलाइटली और बहुत ही जेंटल वॉइस से बोलता है। द फॉरेस्ट इज़ अ फुल ऑफ ए सरप्राइजेज ही सेड। ऋषि ने कहा कि ये जो फॉरेस्ट है ये पूरा फुल ऑफ ए सरप्राइजेज है। यहाँ पे हर अजीब चीज़ें दिखती हैं। द होली मैन स्माइल्ड। जो होली मैन थे उन्होंने स्माइल करते हुए कहा आफ्टर ऑल वैसे वन इज़ नोन बाय द कंपनी वन कीप्स। जैसा हमारी कंपनी होती है वैसा हम होते हैं। दैट बर्ड हैज़ ऑलवेज heard द टॉक ऑफ द रॉबर्स। वो जो बर्ड था केव में वो हमेशा रॉबर्स की बातों को सुनता था। ही इमिटेट्स देम। वो उनका इमिटेट करता था, कॉपी करता था। एंड टॉक्स अबाउट द रॉबिंग पीपल। और जो रॉबिंग करते थे उनसे वो बात करता था। दिस वन हैज़ रिपीटेड वॉट ही हैज़ ऑलवेज हियर्ड। और वो जो कुछ भी करते थे, जो कुछ भी वो लोग बात करते थे उसको वो सुनता था और उसी चीज़ को वो रिपीट करता था। ही वेलकम्स पीपल टू द आश्रम। और ये जो बर्ड है ये हमेशा इस आश्रम में रहा है और इसीलिए यहाँ पे जब भी कोई आता है तो हम लोग उसको कहते हैं कि आप अंदर आइए, रेस्ट कीजिए और जो आपको ज़रूरत हो उसको आप बताइए, आपकी नीड्स को कंप्लीट की जाएगी। तो यहाँ पे ही वेलकम्स पीपल टू द आश्रम। नाउ कम इनसाइड एंड रेस्ट। आप अंदर आइए, रेस्ट कीजिए। आई विल टेल यू मोर अबाउट दिस प्लेस एंड दिस बर्ड्स। आपको मैं और बहुत कुछ बताऊँगा यहाँ इस प्लेस के बारे में और बर्ड्स के बारे में। तो गाइस आप लोगों को ये आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको अच्छा लगा तो आप लोग ज़रूर देखिए एंड प्लीज़ शेयर दिस।